हेलो एवरीवन, वंस अगेन वेलकम बैक टू द यूट्यूब चैनल ऐसा ब्लॉग्स 220। और कैसे हो? उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे और बढ़िया होंगे और स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। सो गाइस, आज अपना NS200 हाईवे पर है, देख सकते हो। हाईवे राइड हो रहा है हमारे दोस्त के साथ, दोस्त है पीछे। सो गाइस, वीडियो को चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। ये देखो रोड कितना अच्छा है ना, NS10 हाईवे। हल्का तो भगाते है, ठीक है। अभी मेरा GoPro का माइक नहीं है ना, तो थोड़ा सा दिक्कत होगा गाइस, एडजस्ट करना, ठीक है। या बाँदर तिनीहरूलाई हल्का दग्दी थोड़ा सा मजा करना चाहिए ना गाइस। यताको बाटो पनि दामी छ है। गाइस, इतना ज़्यादा धूल, ओह माय गॉड। गाइस, तो गाइस क्या पता आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहना, ठीक है। और चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। आज हल्का सा राइडिंग वीडियो होने वाला है, क्योंकि मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा, क्योंकि हमारा माइक खराब है ना, तो इसीलिए राइडिंग करेंगे आज। ओह माय गॉड, इतना ज़्यादा धुला रोड। साथ में लेना भाई। ये देखो इधर का पूरा रोड घिस चुका है, ये देखो ऊपर का रोड, इधर का रोड थोड़ा सा खराबी है। ये देखो गाइस, टिस्टा रिवर का हालत कुछ ऐसा है। तो भाई उधर साथ में लेना भाई। ये देखो गाइस, खत्म वाला रोड जो इधर टिस्टा रिवर का हालत भी अभी ख़राब है। देखो इतना ज़्यादा गंदा पानी आ रहा है। मामा इतना पास से जा रहा है क्या ये ट्रक वाला? ड्राइवर ना साला। बहुत खतरनाक राइडिंग हो रहा है सर, कटिंग। आगे से देखो गाइस, इतना ज़्यादा गाड़ी आ रहा है यार। NS10 का हाईवे है गाइस, इसमें राइड करने में ना बहुत मज़ा आता है गाइस। ओए ये देखो पूरा रॉन्ग साइड ओवरटेक। ओए
यहाँ दामी भएको छ हौ। ओ भाइ एन्टक त क्या मिठो बनाएको रहेछ हौ। दामी भएको छ यहाँ है। यहाँदेखि एकैछिन हो नि है। हेर न के गर्नु। यहाँ सो गाइस कैसा लगा है हल्का सा राइट। आप लोग को चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए ठीक है। और आज का वीडियो इतना ही। बाय बाय।